नमस्कार दोस्तों, आज लेके आए आपके सामने उषा का फ़ैन। इसमें बेरिंग जो है दोनों जाम हो गए हैं। तो एक बेरिंग तो हमने चेक किया, लेकिन ये 6201 जो है छोटा, ये पूरा जाम है, नहीं निकल रहा है। पोलर से हमने ट्राई किया, नहीं निकल रहा है। तो इसको कैसे निकालते हैं आपको दिखाता हूँ। देखो, एक छोटी सी मोमबत्ती के ज़रिए इसको, ये मोम के ज़रिए इसमें भरा के दिखाते हैं आपको कैसे निकलता है। सबसे पहले मोम को इसको अंदर डाल के ऊपर से ऐसा पुश करना, जितना हो सके इसमें डालते जाइए। ये कैंडल का इसका मोम है, जो बारीक टुकड़ा कर करके इसमें जितना हो सके आप प्रेशर से इसमें दबाते जाएंगे तो ये ऑटोमेटिक ऊपर आने लगेगा। थोड़ा हमने और डाल दिया। ये धीरे धीरे ऊपर उठ रहा है बेरिंग, इसमें और डालते जाइए आप। कैसा भी बेरिंग जाम होगा आपको बिल्कुल निकल जाएगा ये। फिर से पोलर से इसको धीरे धीरे हथौड़ी से मारना है। देखिए, आप देख रहे ऊपर उठ चुका है, जो कि ये पोलर से बिल्कुल भी नहीं निकल रहा था, पूरा एकदम जाम था। देखिए आ रहा है। कैसे ऊपर आ गया बेरिंग, देखिए बिल्कुल निकल गया है पूरा। ये अभी हम लोग इस मोम को पूरा एकदम साफ कर देना क्लियर। आप चाहिए तो ये मोम आप निकाल के प्लास्टिक पॉलीथीन में रख सकते हो, दूसरे बेरिंग में अगर कभी प्रॉब्लम आए तो ये डाल सकते हैं। लेकिन ये कैंडल आपको 2 रुपये की कैंडल में आपका ये काम हो जाएगा। अब हम नया बेरिंग इसकी जगह सेट कर देंगे, 6201 छोटा वाला। कई बार क्या होता है, बेरिंग निकालते समय पंखा ही तोड़ डालते हैं लोग, तो ऐसा नहीं करना। अगर इसमें क्या है, ये मटेरियल बहुत हल्का आता है, ये तो ब्रांडेड है। अगर अनब्रांड हो तो इसमें ज़्यादा प्रेस से मार भी नहीं सकते हैं। तो आपको एक सरल उपाय ये सीधा ये ऐसा निकाल के आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ सेट कर देना है। ध्यान रहिए, लोग ये हथौड़ी से नहीं मारना है, प्लास्टिक वाली हथौड़ी लेनी है, उससे धीरे धीरे एकदम। ये देखिए बेरिंग अच्छे से बैठ गया इसमें। अब इसको पंखे को वापस फिट कर देना है। स्टार्टर वापस व्यवस्थित इसमें लगाना पड़ेगा। ये इसका क्लिप है। चलिए, इसका स्प्रिंग अब सेट कर देना है इसमें वापस। पुराना पंखे का स्टार्टर निकालते समय ध्यान रखना है, कई बार वाइंडिंग क्रैक हो जाता है।
इसको पुश कर देना, जोर से दबाना पड़ेगा एकदम सीधा रख के। देखिए हो गया कंप्लीट फिट। इसी तरह आप कैसा भी बेरिंग जाम हो तो निकाल सकते हो बड़ा आसानी से, और चेंज करते हो बेरिंग अपना। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही।